इस वक्त हम लोग मौजूद है सिलीगुड़ी के 11 नंबर वार्ड में। जैसे कि हमने पिछले कई वार्डों पे आपको दिखाया कि वहाँ पर क्या कुछ समस्याएं हैं, वहाँ पे कई ड्रेनेज की समस्या है, तो कहीं सड़क टूटी फूटी है, तो विभिन्न वार्डों में विभिन्न तरीके की समस्याएं से हमने आपको रूबरू कराया। और इस वक्त हम लोग 11 नंबर पे आ पहुंचे हैं। चलिए यहाँ के वार्ड वासियों से जानते हैं, जो यहाँ पर व्यवसाय कर रहे हैं उनसे बातचीत करेंगे कि उनका इस विषय पर क्या कहना है, यहाँ पे कितना काम हुआ है, क्या नहीं हुआ है। साथ ही साथ आपको बता दें कि ये पूरे तरीके से एक व्यवसायिक केंद्र है, इसके होने के साथ ही साथ यहाँ पे क्या काम हुए हैं और नहीं हुए हैं वार्डवासियों से भी हम जानते हैं। এই পাঁচ বছরে ওয়ার্ডের যে কাজগুলো হয়েছে সেটা হচ্ছে রাস্তার বেশ সংস্করণ হয়েছে ভালো আগের থেকে, আর বর্তমানে একটা ড্রেনেজ প্রকল্প চলছে, খুব ভালো প্রকল্প হচ্ছে এটা। এটা হলে পরে রাস্তায় মানে ফুটপাথ চলাচলের জন্য যে কাজটা হচ্ছে এটা খুবই ভালো হচ্ছে একটা। হ্যাঁ, প্লাস রাস্তার ওই যে রোড লাইট যেটা যেটা আগের যে ব্যবস্থা ছিল তার থেকে এখন এলইডি সিস্টেম এসে অনেক আধুনিক হয়েছে, এবং লাইটের সিস্টেম এত ভালো হয়েছে যে এখন মোটামুটি আমাদের লোডশেডিংয়ের মধ্যে আসতেই হয় না প্রায় বলতে গেলে। পরে আগে আমাদের দেখা যেত দোকানে একটা ইনভার্টার ইউজ করতে হতো, কখন লাইট চলে যায় সন্ধ্যার পরে সবসময় একটা আতঙ্ক থাকতে হতো, এখন সেই আতঙ্কটা আমাদের নেই। মোটামুটি আমরা ইনভার্টার আমাদের আছে কি নেই আমরা বুঝতেও পারি না, কখন লাইট গেলেও আমরা বুঝতেও পারি না, লোডশেডিংটা মোটামুটি উঠে গেছে। তারপরে আরও একটা জিনিস হয়েছে যে এই যে রোড স্ট্রিট যে লাইটগুলো দিয়েছে সাইডে, এগুলো যদিও খুব ভালো হয়েছিল কিন্তু কাজের একটু মনে হচ্ছে বেশ গাফিলতি হয়েছে, যেগুলো দেখা যাচ্ছে এখন আর জ্বলছে না। হ্যাঁ, ওভারঅল মোটামুটি কাজ গত পাঁচ বছরের কথা বলছেন আপনি, আমি যা দেখলাম যে পাঁচ বছরে কেন দিন দিন এটা ভালোই হচ্ছে এবং কাজ হচ্ছে, এবং গত পাঁচ বছরে অনেকটাই কাজ হয়েছে। আমার তো মনে হয় যে পুরনো যে আছে উনি খুবই ভালো আছেন, এটাই ঠিক আছে। কারণ হচ্ছে সবচেয়ে বড় কথা হচ্ছে যে কাউন্সিলররা তো পলিটিক্স করেন, ওনারা তো ব্যাপারটা হচ্ছে পলিটিক্স, পলিটিক্সের জায়গায় থাকে, আমরা আমাদের জায়গায় থাকি। হ্যাঁ, তবে বর্তমান যে কাউন্সিলর আছেন ইনি সবচেয়ে বড় যেটা ভালো পয়েন্ট সেটা হচ্ছে কখনো কোনো সমস্যা হলে আমরা পাশে পাই, সুতরাং আমাদের এর থেকে আর বেশি চাওয়ার কিছু নেই। এই পাঁচ বছরে আমি যেটা লক্ষ্য মানে পাঁচ বছরে একটা এই চোখের সামনে যেগুলো ধারাই দেখছেন এইটা হচ্ছে, আমি শুনেছি শেঠ শাল মার্কেটে আমি অনেকদিন যাই না, ওখানে নাকি কাজ হয়েছে অনেক, আমি যাই না আমি বলতে পারবো না। না না, যে পুরনো কাউন্সিলর আছে খুব আন্তরিক একজন মহিলা, সুতরাং তাকে তার কাজ খারাপ এটা তো আমি বলতে পারি না, কারণ এটা পুরনো ওয়ার্ড, এখানে এখন যদি কিছু নতুন করে করতে হয় সব ভেঙে চুরে করতে হবে, এখন এখানে ওই রিপেয়ারিং এইটাই হচ্ছে মূলত এই কাজ। নেই কাম তো কাফি হুয়ে রোড বগেরা ড্রেনেজ বগেরা স্ট্রিট লাইট কাম তো হুয়ে হ্যাঁ। মঞ্জুশ্রী পাল জো ইহাঁ কি আমার কাউন্সিলর হ্যাঁ, ও আচ্ছা কাম কর রহি হ্যাঁ, আচ্ছা কাম কিয়া হ্যাঁ। ये तो कहना बहुत मुश्किल है, आजकल जो पॉलिटिकल जो चेंज आ रही है उससे अब TMC आएगा कि लेफ्ट फ्रंट आएगा बोलना बहुत मुश्किल है। BJP के भी चांसेस है, BJP भी काफ़ी कोशिश कर रही है और वामफ्रंट भी कोशिश कर रहे हैं, देखिए क्या होता क्या। अभी तो इलेक्शन डिक्लेयर हुए नहीं है, आशा है अप्रैल मई में इलेक्शन होंगे सिलीगुड़ी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के। वार्ड में काम तो हुआ है, ऐसी बात नहीं है, जितनी ज़्यादा काम तो यहाँ है भी नहीं वार्ड में। वार्ड में होता क्या, सफाई है, रोड बना हुआ है, लाइट कुछ जलती है ठीक होती है फिर ठीक हो जाती है। सुधार हमारे वार्ड में सबसे बड़ी प्रॉब्लम पार्किंग की है, और कुछ कोई और कोई प्रॉब्लम नहीं है। पार्किंग की प्रॉब्लम एकदम क्या बोलेंगे लास्ट स्टेज में, कैंसर की तरह है ये। आप अगर आप आए हम देखेंगे, देखिए हर घर के आगे हर दुकान के आगे एकदम ऐसा है कि, और ये हर बार होता है लेकिन इसका कुछ सुधार आज तक हुआ नहीं। यहाँ पर ये रेसिडेंशियल एरिया भी है, नीचे दुकानें हैं, ऊपर लोग रहते हैं, कल ने कोई किसी को प्रॉब्लम हो जाए, बीच में एक दो और हुआ भी था ना, तो गाड़ी घुस सकती है, घुस के तो निकल नहीं सकती,
कल ने कोई घटना घटती है, कहीं मान लें किसी की आग लगती है, तो भी आप समझ लीजिए कोई उपाय नहीं है, कोई गाड़ी अंदर घुस गई। पुराने भी ठीक है, ऐसी बात नहीं है। अगर नया कुछ समझ में आएगा कि मेरे को लगेगा हाँ भी ये काम कर सकता है, क्योंकि सब तो सबको हम जानते ही हैं, तो नया को भी चांस दे सकते। काम तो हुआ ही है, रास्ता वास्ता भी बन गया, पहले बहुत ख़राब था, ऐसे काम तो होता ही है। बस और थोड़ी प्रॉब्लम है हम लोग के यहाँ पर, थोड़ी पार्किंग की बहुत ज़्यादा ही प्रॉब्लम है, पार्किंग बहुत जैम रहता है इधर में, और थोड़े फुटपाथ बहुत ज़्यादा हो गए हैं, बाकी तो सब ठीक ही है। ऐसे साफ़ सफाई भी अच्छा ही है, रास्ते वास्ते भी बन गए हैं, सब बढ़िया है। अब उनका भी कहना सही है, पार्किंग तो जो बिजनेसमैन आते हैं, गाड़ी लेके आते हैं, जो स्टाफ लेके आते हैं, अब पार्किंग की जगह ही नहीं है तो क्या करेंगे वो लोग, तो यही प्रॉब्लम है। वो लोग भी बोलते हैं रखने की जगह नहीं, तो जो भी आएगा कहीं तो लगाएगा गाड़ी, तो नेचुरली जिस हिसाब से गाड़ी भर रही है तो पार्किंग का तो प्रॉब्लम आना ही है। काम तो देखिए, जनरली आपके जो ड्रेनेज है, ड्रेनेज का काम तो बढ़िया से कुछ भी नहीं हुआ है, जहाँ है सब जगह ब्लॉकेज चल रहा है, रोड वोड तो बाकी बन ही रहे, तो बाकी तो बस इतना ही है। ट्रैफिक का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है सेठ सला मार्केट में, पार्किंग एकदम भी नहीं है। मीटिंग्स होते हैं, सब लोग कंप्लेन करते हैं, लेकिन कोई सॉल्यूशन नहीं है उस चीज़ में। हम लोग तो यही चाहते हैं कि बस जो काम बढ़िया करे वो आए काम करे, तो हम लोग उनके साथ में हैं। ये है वार्ड नंबर 11। यहाँ पे हमारे सर्वेक्षण के अनुसार यहाँ पे ऐसी कुछ मुद्दे सामने आए हैं। चूंकि ये एक बहुत बड़ा व्यवसाय केंद्र है, विधान मार्केट, हंगर मार्केट और पूरा सेठ सला मार्केट, और भी यहाँ पे जितने बड़े एरिया में ये 11 नंबर वार्ड फैला है, यहाँ पर पूरे तरीके से व्यवसायिक केंद्र है। इसके साथ ही साथ जिस भी लोगों से हमने बातचीत की, उनका कहना है कि यहाँ पर कामकाज तो हुई है। कई लोगों का कहना है कि यहाँ पर सड़कों को अगर चौड़ी की जाए तो पुराने बिल्डिंगों को, घरों को तोड़ तार के उसको नई तरीके से बनाना होगा, जो एक खुद में एक चुनौती साबित हो सकता है। साथ ही साथ सड़कों का निर्माण ठीक ठाक है, बिजली की समस्या भी यहाँ पर वैसी नहीं है, लेकिन कुछ लोगों का ऐसा भी कहना है कि यहाँ पर 11 नंबर वार्ड में पार्किंग की समस्या जो है वो बेहद तरीके से ऐसी देखी जा रही है मानो कि वो कोई कैंसर बीमारी वो उसे बता रहे हैं। और ड्रेनेज की व्यवस्था अगर कि हम बात करें तो ड्रेनेज व्यवस्था यहाँ पर दुरुस्त नहीं है। यहाँ की वार्ड काउंसिल को ज़रूरत है कि ड्रेनेज व्यवस्था पर अगर वो नज़र डालती है और अगर पार्किंग की तरफ अगर वो ध्यान देती है तो ये वार्ड हो सकता है और भी ज़्यादा सुंदर और भी ज़्यादा अच्छा हो सकता है। सिलीगुड़ी के 11 नंबर वार्ड से देवाशीष मंडल के साथ नेहा गुप्ता, एसके लाइव। Sunshine High School, an English medium co-education school, affiliated to ICSE Board. Admission for Session 2020 Pre-Nursery to Class 9. Quality Educational. Separate hostels for boys and girls. Confidence building. Leadership programs, games, indoor and outdoor. Co-curricular activities. Pollution free. For admission and prospectus, contact Sunshine School. 7797965318 9743155003। के तपाईँ एक नागरिक संवाददाता बन्न चाहनुहुन्छ? हजुर, एसके लाइभ 24 घन्टा न्युज च्यानलद्वारा यहाँहरू समक्ष एउटा सुनौलो मौका प्रदान गरिरहेका छौँ। यहाँहरूले आफ्नो क्षेत्रमा घटेका घटनाहरूको भिडियो आफ्नो मोबाइलद्वारा कैद गरी घटनाको पुख्त विवरणको साथमा हामीलाई पठाउन सक्नुहुनेछ। यहाँहरूमध्ये कुनै एकजना उत्कृष्ट समाचार तथा भिडियोको चयन गरी हामी यहाँहरूलाई सिलगढी कार्यालयमा निम्ताई नागरिक सम्बद्धताको आइडी कार्ड, सम्बर्द्धना अनि अन्तर्वार्ता लिने जमर्को गरेका छौँ। यसैले यस सुनौलो मौकालाई यहाँले नगुमाउनुहोस्, चाँडै नै यस्ता विविध समाचारहरू हामी समक्ष पठाउनुहोस्। एसके लाइभ व्हाट्सएप नम्बर 7432944774। क्या आपके घर में शादी है, कोई फंक्शन तो होगा, तो उसकी वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी तो करवानी है। आज तकनीक दिनों दिन बदल रही है, कहीं गलत हाथों में मत पड़ जाइए। तरीका बदल गया है, आप भी बदलिए। याद रखिए सिडवैप्स। सिडवैप्स ही आधुनिक तकनीकों के साथ अपडेट रहता है और आपके बजट के अनुसार ही वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी करते हैं। आप सोच रहे होंगे ये सिडवैप्स सिडवैप्स क्या है? शादी हो या कोई फंक्शन, इन पलों को सजोने के लिए याद रखिए सोमानी इंस्टीट्यूट ऑफ डीजी विजन एंड प्रोडक्शंस।